अगर तुम्हें राजा बनने का सपना है तो थोड़ा सा अकेला रहना सीखो। 10 घंटा दिन का जिस दिन तुम खुद को देने लगोगे, खुद को 10 घंटा, 6 महीने के अंदर तुम्हारी तकदीर बदल जाएगी। अगर तुमसे कोई बात नहीं करता तुम बहुत सौभाग्यशाली हो, क्योंकि इस खेल में पढ़ना तो सिर्फ 7-8 घंटे हैं।